क्या हुआ मेरे बेटे? खाना खाना है? खाना खाना है? आपने खाना खाया नहीं? मैंने तो खाना खा लिया। आपने खाना नहीं खाया? आपने खा अच्छा, खाना खाएगा मेरा बेटा? खाना खाएगा मेरा बच्चा? मम्मा ने आपको खाना दिया ना बेबी? खाना खाना है? मम्मा ने आपको खाना दिया ना बेबी? मम्मा ने आपको खाना दिया ना? नहीं दिया? अच्छा, नहीं दिया। अरे अच्छा अच्छा, अच्छे बेटे को मम्मा ने खाना नहीं दिया? नहीं दिया? कैसे नो करते? नो करके जवाब में नहीं दिया। ये तो किसी है। किच्ची किच्ची नहीं, पहले बताओ आपको खाना कैसे नहीं दिया मम्मा ने? नहीं दिया? आपको खाना नहीं दिया मम्मा ने? अच्छा किच्ची किच्ची, मम्मी का प्यारा बेटा, मम्मी का सुंदर बेटा। क्या हुआ मेरे बेटे? क्या हुआ मेरे बेटे? हाँ, क्या हुआ मेरे बच्चे? क्या हुआ मेरे बेटे? खाना खाएगा? मम्मी का प्यारा बेटा। ओए मेरा प्यारा बेटा। ओए ओए मेरा बच्चा। मेरा बच्चा। हाँ मेरा बेटा, मम्मी का बेटा। हाँ खाना। हाँ मेरा बेटा, खाना खाएगा? मम्मी का प्यारा बेटू खाना खाएगा? मम्मा खाना देती है? मम्मा खाना नहीं देती आपको? अच्छा जी, ज्योति। हाँ खाना खा लिया मेरा बच्चा। हाँ मेरा बच्चा, मेरा बेटा, मेरा बच्चा, मेरा बेटा, मेरा बच्चा। ओए मेरा बेटा। हाँ खाना खाएगा? खाना खाना खाएगा? मम खाना पाब्लो खाना खाएगा? ओए मेरा बच्चा। ओए ओए मेरा बेटा। ओए मेरा बच्चा। ओए मेरा प्यारा बेटा। मेरा बच्चा आया। मेरे प्यारे पापा, मेरे प्यारे पापा, मेरे प्यारे पापा। मेरी प्यारी मम्मा नहीं है? मेरी प्यारी मम्मा। मेरा बच्चा आया। मेरे प्यारे पापा, मेरा बच्चा आया। और मेरी मम्मा, मम्मा नहीं आई? आप मम्मा से प्यार नहीं करते हो क्या? अच्छा, मम्मा से सिर्फ खाना चाहिए होता है आपको? प्यार नहीं करते हो मम्मा से? करते हो ना? अच्छा, मम्मा को आई लव यू पहले बोलो। आई लव यू। आई लव यू टू बेबी। आप मम्मा से बहुत प्यार करते ना बच्चे? कौन है? मम्मा है बेटे। मम्मा है मेरे राजकुमार। मेरा बच्चा, मेरा किच्चू, मेरा बच्चा। किच्चू किच्चू मेरे बच्चे के लिए। किच्ची, मेरा लाडला पाब्लो। पाब्लो मम्मा का लाडला है ना? पाबू मेरा बेटा, मेरा बेटा आया, मेरा बच्चा आया। मेरा बच्चा, मेरा बच्चा है, मेरा बच्चा है, मेरा बच्चा है, मेरा बच्चा। बाबू आई लव यू टू बेटे, आई लव यू टू। आप मम्मा की जान हो मेरे बच्चे। आई लव यू टू बेबी, आई लव यू टू। मम्मा आपसे बहुत प्यार करती है बच्चे।
खाना खाएगा? खाना खिलाया बेटे मम्मा ने आपको? सारा दिन खाना नहीं खाते ना, सारा दिन खाना नहीं खाते बेबी, है ना?